इस लड़के की माँ बहुत बूढ़ी हो गई है और अब वह खुद चल फिर नहीं पाती है और उसका बेटा अपनी माँ की बहुत अच्छी देखभाल कर रहा है, क्योंकि उसे अब पता है कि उसकी माँ अब उसके साथ ज्यादा समय तक नहीं रहने वाली है। वह अपनी माँ की देखभाल करता है और उन्हें कपड़े पहनाता है, उनके बालों में कंघी करता है और अंदर से बहुत दुखी होता है। लेकिन वह अपनी माँ के सामने खुशी का नाटक करता है और फिर वह अपनी माँ को अपने हाथ से खाना खिलाता है और अपने बेटे को भी खिलाने के लिए कहता है और फिर वह टूट जाता है। उसे समझ नहीं आता कि वह अपने दिल पर कैसे काबू रखे। अब वो और नहीं खुद को संभाल पा रहा था, तो वो अपने बेटे को लेकर बाहर चला जाता है।